एक औरत लोहे की जंजीरों में लटकी, उस पर बार बार ठंडा पानी फेंका गया, ऊपर से नीचे, फिर ऊपर से नीचे, पर वो गुनाह जैसे उतर ही नहीं रहा था। वो कांप रही थी, पर उसके अंदर जो डर था। थोड़ी देर बाद उसे और उसके बॉयफ्रेंड को घसीट कर ले जाया गया एक सुअर बाड़े में। कसाई के जाते ही उन्होंने भागने की कोशिश की। लड़के ने कहा, जमीन खोदो। मिट्टी नरम थी, रास्ता बन गया, लेकिन लड़के की जंजीर नहीं टूटी। वो बोला, तुम जाओ, मदद लाओ। लेकिन ये आखिरी बार था जब उन्होंने एक दूसरे को देखा, क्योंकि उस फैक्ट्री में जो एक बार जाता है वो मांस बनकर ही लौटता है।